क्या तुम्हें पता है आखिर हर कोई डेंजी को क्यों पाना चाहता है? इस चीज की स्टार्टिंग तब हुई थी जब एपिसोड 1 में डेंजी काई पार्ट्स में कट गया था और पोचीता ने खुद को उसके साथ मर्ज करके उसकी जान बचाई थी, जिसकी वजह से हम एक न्यू कैरेक्टर के साथ इंट्रोड्यूस होते हैं और वो था चेंसो मैन। और चेंसो मैन ही एक लौता ऐसा कैरेक्टर है जिसको माकीमा कंट्रोल नहीं कर सकती है। और चेंसो मैन की सबसे खास बात यह है कि जब भी वो किसी को मारता है वो ना तो हेल में जाएगा ना ही हेवन में जाएगा, जैसा कि डेड नोट में हुआ था। उसमें भी सेम कंडीशन थी, डेड नोट को यूज करने वाला ना ही हेल में जाएगा ना ही हेवन में जाएगा। और माकीमा डेंजी की पावर यूज करके एक साफ सुथरी दुनिया बनाना चाहती थी जिसमें किसी का डर ना हो और किसी की मौत ना हो।